Okay students, let us start with a new topic, that is acceleration analysis of mechanism, right? We have analyzed velocities of mechanism, velocities of points or links in the previous chapter, right? We used two methods for velocity analysis. Velocity was analyzed using relative velocity method, and the second method जो हमने use किया था that was instantaneous center method, right? For analyzing velocity हमने draw किया था velocity diagrams, और velocity diagram either by relative velocity method से use करके या फिर instantaneous center method, there were two methods to draw velocity diagram. That means for analyzing velocity of mechanisms or the links of the mechanism, we use either relative velocity method or instantaneous center method, right? Now let us move forward and analyze the accelerations of that links of that mechanisms, right? Now when we talk about acceleration, we know that if we can analyze velocities, then obviously the rate of change of that velocity is nothing but your acceleration. So we can obviously analyze acceleration, right? Now if velocity exists, that means there might be some acceleration, right? In case the velocity is not changing, there is a uniform velocity, then we can say that the acceleration is zero, right? Now but in case the velocity varies, the rate of change of that velocity varies, that means acceleration will exist, right? And we know that force, that is in a mechanism, there on each and every link some external force might be acting, right? And that external force is nothing but mass into acceleration, right? The second law of Newton says that force, that is external force in case of mechanisms, is nothing but mass into acceleration. In case I have analyzed acceleration, and for design purpose we know that what may be the mass of that product, obviously we can find out the force. So the analysis of acceleration will lead us to determine the values of external force, right? Now we know that if some external force is acting on a mechanism or a link, then it will produce some internal resistance, that is the stresses. So we can say that stress is nothing but force upon area, right? That means when we are talking about external force, we are actually talking about the different stresses acting on each part of that mechanism, right? And from design point of view, what exactly we are going to do is we are going to keep these stresses within those limits which will work for the safety of that whole mechanism, right? So this stress can only be analyzed by using acceleration diagram, right? So when we talk about velocity analysis, we draw velocity diagram by two methods, a relative velocity method and instantaneous center method. When we talk about acceleration analysis, we know that finally by using by analyzing acceleration we are going to analyze the stresses which are acting on that part of that mechanism. So those acceleration are analyzed with the help of acceleration diagrams. So can I say that acceleration diagrams are fundamentals of acceleration diagrams are fundamentals of stress, say sigma, right? So finally when we talk about acceleration analysis, we are going to draw acceleration diagram, right? Now let us move forward and see exactly how an acceleration diagram will be drawn. Now let me take an example. Suppose I have some arbitrary link, say this is my link, right?
इट इज बीइंग पिवोटेड एट दिस पॉइंट हैविंग सम रोटेशनल मोशन राइट. लेट मी कंसिडर द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ दिस लिंक से ओमेगा एंड लेट इट्स एंगुलर एक्सिलरेशन अल्फा. एंगुलर वेलोसिटी आई एम टॉकिंग अबाउट एंगुलर एक्सिलरेशन बी अल्फा राइट. लेट द पिवोट पॉइंट बी पॉइंट ए एंड वन ऑफ द पॉइंट्स एट द एंड ऑफ द लिंक बी पॉइंट बी राइट. एंड व्हेन आई कंसिडर द लाइन डायग्राम ऑफ दैट लिंक कैन आई से दैट दिस पिवोट पॉइंट इज दिस वन ए पॉइंट. द होल लिंक ए point, this is your point B. The link AB is having an angular acceleration alpha and angular velocity omega. And it, of course, it is rotating anti-clockwise. Now, let me tell you, whenever we will draw acceleration diagram, there will be two components of each particle with respect to the phase point. Acceleration of each particle of the mechanism will have two components. The first component will be the radial component of acceleration. Radial component of acceleration. And the second component will be your tangential or we refer it as normal component of acceleration. Right? Now, that means point B will have two components, one radial component of acceleration and another one the tangential component of acceleration. Point B will have two components, radial component and tangential component. Now, if I am talking about velocity, so linear velocity or tangential velocity of point B with respect to A, since the link is at this position, it is like this. So the velocity of B will be perpendicular to this link, right? So perpendicular to this link will be the velocity of B. But since the link is moving anti-clockwise direction, it is rotating anti-clockwise, can I say that the velocity of B with respect to A is perpendicular to this in this direction, right? So we are talking about velocities. Now going forward and talking about the radial component and tangential component, talking about acceleration do tarah ke honge, radial component, tangential component. Radial component will be parallel to the link, tangential component will be perpendicular to the link, right? Kya kaha humne? Radial component parallel to the link, tangential component perpendicular to the link. Lekin isi baat ko hum dusri tarike se samjhenge. Radial component velocity ko perpendicular, tangential component velocity ko parallel, right? Radial component velocity को perpendicular, tangential component velocity को perpendicular, right? अब अगर मैं ऐसा कह दूं कि radial component is parallel to link and tangential component is parallel to velocity, radial component tangential to link, tangential component radial component parallel to link, tangential component parallel to velocity, right? Now मतलब कि हमें जो acceleration draw करना है उनके जो vectors रहेंगे उनके दोनों कंपोनेंट्स हम कहीं पे पुट करेंगे, राइट? नाउ पहले वैल्यूज देख लेते हैं. रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन को डिनोट करते हैं हम कुछ इस तरह से, आर ए, रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन, रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन. एंड टेंजेंशियल कंपोनेंट को हम डिनोट करते हैं टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन, राइट? नाउ रेडियल कंपोनेंट की बात कर लेते हैं. रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन इज ऑलवेज ओमेगा स्क्वायर इंटू रेडियस आर, राइट? रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन इज ओमेगा स्क्वायर इंटू आर. ओमेगा किसके लिंक जिस एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही है उसकी रेडियस, मतलब कि रेडियस ऑफ रोटेशन ऑफ दैट लिंक, राइट? इस केस में अगर मैं बात करूं तो क्या मैं कह सकता हूं कि रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन ऑफ, सिंस पॉइंट ए तो फिक्स है, पिवोट पॉइंट है, तो फिक्स पॉइंट अगर हमने ले लिया तो बी का एक्सेलरेशन विथ रिस्पेक्ट टू ए होगा, राइट? रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए विल बी इक्वल टू ओमेगा ए बी, लिंक ए बी का स्क्वायर
इनटू रेडियस. द लिंक ए बी इज रोटेटिंग अबाउट पॉइंट ए, सो पॉइंट बी टू ए लेंथ, दैट इज लेंथ बी ए, या फिर ए बी ले लो, राइट. तो कैन आई से दैट द रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए इज ओमेगा स्क्वायर इंटू बी ए, राइट. और उसकी डायरेक्शन क्या होगी, इट विल बी पैरेलल टू द लिंक, पैरेलल टू द लिंक एंड विल ऑलवेज बी डायरेक्टेड टुवर्ड द फिक्स पॉइंट, राइट ना. पैरेलल टू द लिंक एंड विल डायरेक्टेड टुवर्ड द फिक्स पॉइंट. पॉइंट मतलब कि उसका डायरेक्शन क्या होगा, पैरेलल मतलब कि मैं एक वेक्टर ड्रॉ करूंगा इस ए बी को, एक वेक्टर पैरेलल कुछ इस तरीके से ड्रॉ करूंगा, लेकिन उसका डायरेक्शन आइदर ऊपर या फिर नीचे, राइट. लेकिन जो मैं वेक्टर ड्रॉ कर रहा हूं, जो लाइन ड्रॉ कर रहा हूं टू रिप्रेजेंट द रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए, वो तो लिंक को पैरेलल ड्रॉ करूंगा, लेकिन उसकी डायरेक्शन हमेशा दो फिक्स पॉइंट है उस फिक्स पॉइंट की तरफ लूंगा, राइट. सो ये हो जाएगा हमारा रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए, राइट. तो पहले रेडियल कंपोनेंट हम जहां से स्टार्ट करेंगे उसे पॉइंट कुछ नाम दे देंगे, से जो फिक्स पॉइंट है ए, तो इसे नाम दे देंगे ए डैश, राइट. और बाद में हमने कहा कि ये रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए है, मतलब कि ये बी का एक्सेलरेशन नहीं है, ये बी के रेडियल कंपोनेंट का एक्सेलरेशन है, तो इसे कुछ नाम दे देंगे से एक्स, राइट. नाउ लेट अस मूव फॉरवर्ड एंड टॉक अबाउट द टेंजेंशियल कंपोनेंट. जैसे हमने कहा कि रेडियल कंपोनेंट ये लिंक को पैरेलल एक्ट करता है एंड टुवर्ड्स द उसका डायरेक्शन हमेशा फिक्स पॉइंट की तरफ रहेगा, और उसका मैग्नीट्यूड कितना रहेगा, ओमेगा स्क्वायर इनटू आर, राइट. सो दिस रिलेशन यू हैव टू रिमेंबर, या फिर इस रिलेशन को हम ये भी तो कह सकते हैं, वी नो दैट वी इक्वल्स टू आर ओमेगा, राइट. सो वी कैन से दैट वी स्क्वायर विल बी आर स्क्वायर इंटू ओमेगा स्क्वायर, और फाइनली ओमेगा स्क्वायर विल बी इक्वल टू वी स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर, राइट. वी स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, वी स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर इंटू ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू वी स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर इंटू, अगर आर के साथ मल्टीप्लाई करूं तो आर आर कैंसिल हो जाएगा, मतलब कि यही जो रिलेशन है वो मैं ये भी ऐसे भी तो लिख सकता हूं, वेलोसिटी का स्क्वायर अपॉन आर, राइट. सो वी हैव टू रिलेशंस फॉर रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन. अब रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन लिंक को हमेशा पैरेलल होगा, टुवर्ड्स फिक्स पॉइंट होगा इस तरफ, राइट. और उसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, ओमेगा स्क्वायर इंटू आर, या फिर वी स्क्वायर अपॉन आर. वी क्या है, लीनियर वेलोसिटी ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए, अपॉन रेडियस. आर क्या है, लिंक की लेंथ, राइट. ओके, नाउ लेट्स टॉक अबाउट द टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन. टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन इज इक्वल टू आर इंटू अल्फा, राइट. टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन is r into alpha, where r is length of the link and alpha is angular acceleration. Alpha kya hai? Angular acceleration. Now, अब अगर हम इस specific example में बात करें तो टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए, बी का रेडियल कंपोनेंट तो हमने ड्रॉ कर लिया, हमें मालूम है कि बी का टेंजेंशियल कंपोनेंट भी होगा, और बी का टेंजेंशियल कंपोनेंट हमेशा वेलोसिटी के पैरेलल होगा और वेलोसिटी के ही डायरेक्शन में होगा. मतलब कि अगर मैं टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए कैलकुलेट करता हूं तो इट विल बी इक्वल टू आर इंटू अल्फा, मीन्स लेंथ ए बी इंटू अल्फा, अल्फा काहे का, लिंक ए बी का, तो ये तो उसका मैग्नीट्यूड मिल जाएगा, और उसका डायरेक्शन उतना ही मैग्नीट्यूड का डायरेक्शन, किस डायरेक्शन में, वेलोसिटी को पैरेलल ड्रॉ करूंगा मैं, तो मुझे मिलेगा ये कुछ, राइट. मतलब कि ये तो एक दूसरे को परपेंडिकुलर रहेंगे, राइट ना, ये दोनों तो एक दूसरे को परपेंडिकुलर रहेंगे. सो आई विल गेट सम पॉइंट, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के बाद मुझे एक पॉइंट मिलेगा, और यही पॉइंट तो हमारा पॉइंट बी का एक्सेलरेशन रहेगा, तो इसे नाम दे देंगे बी डैश. और जब हम ये यहाँ से फाइनल पॉइंट यहाँ आ गए, और जब हम बी डैश और ए डैश को ज्वाइन करेंगे तो एक्चुअली ये होगा हमारा एक्सेलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए, राइट. तो मतलब कि हमारा जो एक्चुअल एक्सेलरेशन है बी का विथ रिस्पेक्ट टू ए, वो कहाँ से मिलेगा, ये लेंथ, ये वेक्टर का जो लेंथ है वो मुझे देगा एक्सेलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए, राइट.
इस एक्सीलरेशन के दो कंपोनेंट, रेडियल कंपोनेंट, टेंजेंशियल कंपोनेंट. रेडियल कंपोनेंट लिंक को पैरेलल, टेंजेंशियल कंपोनेंट वेलोसिटी को पैरेलल. राइट, नाउ रेडियल कंपोनेंट का मैग्नीट्यूड इतना, टेंजेंशियल कंपोनेंट का मैग्नीट्यूड इतना. राइट, तो इसे, इस वेक्टर को हम नाम दे देंगे टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सीलरेशन ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए. राइट, अब इतना कंसेप्ट, ये दो बातें अगर आपको ध्यान में है तो द होल ऑफ द एक्सीलरेशन एनालिसिस इज ओवर. राइट, इतना ही है सब कुछ जो कुछ है, लेकिन हमें कुछ लॉज इसमें ध्यान में रखने हैं. जैसे कि देर आर टू वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट टू बी नोटेड. द वेरी फर्स्ट पॉइंट इज इफ अ पॉइंट इज मूविंग विथ यूनिफॉर्म वेलोसिटी. अगर कोई पॉइंट यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव होता है तो मुझे मालूम है कि वेलोसिटी तो चेंज हो नहीं रही है, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इज जीरो, इसका मतलब वहां एक्सीलरेशन रहेगा ही नहीं. राइट, सो द वेरी फर्स्ट थिंग टू बी मेंशन्ड इज इफ ए पॉइंट इज If it is moving with uniform velocity, that is, अगर uniform velocity तो हमें मालूम है कि dv by dt will be equal to zero. अगर dv by dt उसका zero है तो इसका मतलब जो alpha है वो zero है. राइट ना, dv by dt अगर zero है तो हमारा angular acceleration zero है. अगर angular acceleration zero है तो of course जो tangential component है, therefore tangential component, तो यही मेंशन कर दें, हम कर देंगे हम देयरफॉर नो टेंजेंशियल कंपोनेंट कंपोनेंट एक्ट्स. राइट, ओनली टेंजेंशियल कंपोनेंट एक्ट नहीं करेगा, ओनली रेडियल कंपोनेंट ही एक्ट करेगा. राइट, तो क्या हम कह सकते हैं कि टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन विल बी इक्वल टू जीरो एंड रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन विल एग्जिस्ट. बस एक तो ये बात, और दूसरी बात टू बी नोटेड इज If the body is moving in a straight line, तो इसका उल्टा. अगर कोई body straight line में move होती है तो of course its radius is infinity. ना, अगर स्ट्रेट लाइन पर है तो उसका रेडियस इन्फिनिटी है. दैट इज हमें मालूम है उसका रेडियल कंपोनेंट जो होगा, रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन इज इक्वल टू वी स्क्वायर अपॉन आर, और आर अगर इन्फिनिटी है तो ये कंपोनेंट तो पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा. देयरफॉर इन दिस केस no radial component exists and only tangential component exists. तो क्या हम कह सकते हैं कि रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन विल बी जीरो एंड टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन विल एग्जिस्ट. सो दीज आर टू गोल्डन रूल्स फॉर ड्राइंग एनी
एक्सेलरेशन डायग्राम्स, राइट। पहले तो ये दोनों रेडियल कंपोनेंट ऑफ टेंजेंशियल कंपोनेंट, हमारे पास जो बॉक्स में एक्सप्रेशंस है दे विल गिव मी देयर मैग्नीट्यूड्स, और डायरेक्शंस तो हमें मालूम है, एक हमेशा लिंक को पैरेलल रहेगा, कौन पैरेलल रहेगा, रेडियल कंपोनेंट, और जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है वो हमेशा वेलोसिटी को पैरेलल रहेगा, राइट। अगर वेलोसिटी को पैरेलल मतलब कि लिंक को परपेंडिकुलर, ये बात तो है। और दूसरे ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, पहला कि अगर कोई बॉडी यूनिफॉर्म स्पीड से मूव होती है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव होती है, तो उसका टेंजेंशियल कंपोनेंट जीरो होगा, उसका जो टोटल एक्सेलरेशन होगा वो सिर्फ रेडियल कंपोनेंट होगा। अगर बॉडी इज मूविंग इन अ स्ट्रेट लाइन तो उसका रेडियल कंपोनेंट जीरो होगा, सिर्फ टेंजेंशियल कंपोनेंट एग्जिस्ट होगा, राइट। और किसी भी पॉइंट का, किसी भी पार्टिकल का जो एक्सेलरेशन होगा, दैट इज द टोटल एक्सेलरेशन ऑफ एनी पॉइंट विल बी द सम ऑफ रेडियल कंपोनेंट एंड टेंजेंशियल कंपोनेंट, रेडियल कंपोनेंट का एक्सेलरेशन का प्लस टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन का समेशन हमें टोटल एक्सेलरेशन ऑफ एनी पार्टिकल देता है, राइट। सो यू बेटर रिवाइज दीज कंसेप्ट, टुमारो वी विल सॉल्व अ वेरी बेसिक क्वेश्चन ऑन दीज कंसेप्ट। ओके, थैंक यू।